वक्त के इस मोड़ पर ये कैसा वक्त आया है, जख्म दिल का जुबां पर आया है। नहीं रोते थे हम कांटों की चुभन से, कि नहीं रोते थे हम कांटों की चुभन से, आज फूलों की चुभन ने हमें रुलाया है। दीवानगी में कुछ ऐसा कर जाएंगे, मोहब्बत की सारी हदें पार कर जाएंगे। वादा है तुमसे दिल बनकर तुम धड़कोगे, कि वादा है तुमसे दिल बनकर तुम धड़कोगे, और सांस बनकर हम आएंगे। जन्म जन्म जो साथ निभाए तुम ऐसा बंधन बन जाओ, मैं बन जाऊं प्यार भरा दिल और तुम दिल की धड़कन बन जाओ। दिल के कोने से एक आवाज़ आती है, दिल के कोने से एक आवाज़ आती है, हमें हर पल उनकी याद आती है। दिल पूछता है बार बार, कि दिल पूछता है बार बार, जितना हम उन्हें याद करते हैं क्या उनको भी हमारी याद आती है। सबको प्यारी है अपनी ज़िंदगी, सबको प्यारी है अपनी ज़िंदगी, पर मुझे ज़िंदगी से भी आप प्यारे हो। दोस्तों, आपको हमारी शायरी कैसी लगी हमें कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।